हेलो मिस्टर, कृपया फ़ोन उठाइए। आपकी जान का कॉल आया है। देख लीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। आप किस काम में व्यस्त हैं जी? कृपया एक नज़र अपने फ़ोन पर दीजिए और कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। हेलो जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। जितना जल्द हो सके कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। हेलो मिस्टर, प्लीज़ रिसीव द कॉल।